स्वामी जी, सवालों का सिलसिला भी शुरू करते हैं। मीनाक्षी का सवाल है पहला, उनके बेटे को 3 साल से एलर्जी है, खांसी होने लगती है। स्वामी जी, क्या उपाय है आयुर्वेदिक? तो एलर्जी के लिए उपाय बता देता हूं। आप पीसीआर वालों को बोलो मेरी ये कान की आवाजें कम कर दे, क्योंकि आप बोल रहे हो तो मेरे तक ठीक से पहुंच ही नहीं पा रहा है। ठीक है स्वामी जी। तो पीसीआर वाले मेरे जो है इसकी ईपी की आवाज थोड़ी कम कर देंगे। जी स्वामी जी, करा रहे हैं। भी एलर्जी होती है ना, एक तो रिंग फिंगर की टॉप पर दबाना चाहिए, और जो है कोशिश ये करें, ये गले के लिए पॉइंट होता है, इसको दबाना चाहिए गले और थायराइड के लिए। और एलर्जी के लिए एंटी एलर्जी का है, एक तो प्राणायाम करें, नस से करें, और दूसरा स्वासारी गोल्ड खाली पेट करक्यूमिन गोल्ड खाने के बाद खा लें। ये तो स्किन, इससे तो सांस की, कफ, कोल्ड की एलर्जी, रेस्पिरेटरी सिस्टम की एलर्जी दूर हो जाएगी। स्किन की एलर्जी तो गोधन, अर्क और नीम की गोली खा ले तो स्किन की एलर्जी ठीक हो जाएगी। खाने पीने की चीज़ों से एलर्जी है, फूड एलर्जी है, तो गोधन अर्क के साथ लिवोग्रिट ले ले। लिवोग्रिट लिवामृत से खाने पीने की चीज़ों की, या सर्वकल्प काढ़े से खाने पीने की चीज़ों की एलर्जी ठीक हो जाती है। कुमारिया सौ पुनर्नवारिष्ट पी लें, पेट आंत में सूजन है और पेट में खाने पीने की, किसी को ग्लूटेन से, किसी को और खाने पीने की चीज़ों से, बहुत तरह की चीज़ों से एलर्जी होती है, वो दूर हो जाएगी। वंदना का सवाल है स्वामी जी, ग्राफिक्स के जरिए दिखा दो आप। उनके जॉइंट्स में लगातार आवाज आ रही है, क्या उपाय करें कि ये आवाज दूर हो जाए, और क्या ये परेशानी की बात है? जॉइंट से लगातार आवाज आ रही है, अभी कुछ मैंने कोशिश की बड़े ध्यान लगा करके सुनने की, तो जॉइंट्स में आवाज इसलिए आती है कि हड्डियां अंदर से कमजोर होती हैं, और हाथ पैरों के जोड़ों में आवाज आती है। तो एक तो सूक्ष्म व्यायाम करो, चलो सब, और इसमें लाक्षादी गुग्गल खा लो, लाक्षादी गुग्गल खा लो, गोंद के लड्डू खा लो। क्या खा लो? लड्डू खा लो, और धूप में थोड़ा बैठ जाओ, और थोड़ा एलोवेरा और गिलोय पीने से भी ये जॉइंट्स के अंदर की आवाजें खटपट बंद हो जाती हैं। अंदर से कैल्शियम की कमी या प्रोटीन की कमी होने से भी ये आवाजें आती हैं। तो इसमें न्यूट्रीला बोन हेल्थ, और जो है इससे तो कैल्शियम की कमी दूर हो जाएगी, और प्रोटीन की कमी के लिए न्यूट्रीला सोया चंक्स तो देते हैं। स्प्रुलिना सबसे अच्छा होता है, सबसे बेस्ट प्रोटीन है स्प्रुलिना। तो स्प्रुलिना खाने से और न्यूट्रीला बोन हेल्थ खाने से ये खटपट नहीं होगी, झटपट ठीक हो जाएगी सारी खटपट। अगला प्रश्न आप ले लो। जी स्वामी जी, छोटे छोटे उपाय हैं, चलो अगला प्रश्न ले लीजिए। जी स्वामी जी, तो अगला सवाल स्वामी ईशानी का है, और नजर कमजोर हो गई है और आंखें बहुत ज्यादा ब्लिंक होती है। स्वामी जी, क्या उपाय है? नजर कमजोर हो गई है। तो नजर जिनकी कमजोर हो जाए, एक तो वो पहली और दूसरी अंगुली के नीचे पैर में, यहां से हाथ में, यहां से ये दोनों पॉइंट दबाएं, त्राटक करें, नंगे पैर घास पर चले। और जिनकी भी नजर कमजोर है वे अनुलोम विलोम करें। महात्रिफला घृत खाएं गाय के दूध में डाल करके 1-1 चम्मच। जिनकी उम्र ज्यादा है वो, और ऑपरेशन नहीं हुआ है आंखों का, तो दृष्टि डालें, नहीं तो सौंफ में डालें, नहीं तो गुलाब जल ही डाल लें। गुलाब जल में थोड़ा आंवले, सूखा आंवले की कलियां डाल लेते हैं और उसको डाल लेते हैं, और ज्यादा अच्छा हो जाता है। और आयुर्वेद तो रामबाण है। वैसे आंवला एलोवेरा गिलोय जो रोज पिएंगे 100 साल जिएंगे। 100 साल तक आंखों से देखेंगे, कानों से सुनेंगे, बाल लंबे घने भी होंगे। जैसे एक खड़ी हो, देखो ये कितने लंबे घने बाल हैं इसके। आंवला एलोवेरा गिलोय पीती है, जिनको कश्मीरा की तरह, अब ये खोल लेती है, कश्मीर की तरह लंबे बाल चाहिए, 100 साल तक आंखों की दृष्टि अच्छी चाहिए, कान अच्छे चाहिए, चमड़ी अच्छी चाहिए, चेहरा अच्छा चाहिए। इधर आओ, एक बार जोरदार ताली बजा दो भाई इसके लिए, खड़ी हो जाए। ये इतने लंबे घने बाल हैं, देखो इसके, तो ये इतने लंबे काले घने बाल चाहिए, तो आंवला एलोवेरा गिलोय पी लेना। बैठ जाओ।